एक बार सोचने के लिए बनाने लेगा ना, बाद में खाली ऐसे ही बनाने के लिए सोचेगा। इनकी टेक्नोलॉजी बहुत बढ़िया है ये, ऐसा कोई व्यवस्था नहीं। देखो इनकी बीट वहाँ गिरेगी, इनकी बीट यहाँ गिरेगी, उनकी बीट वहाँ गिरेगी, यानी एक दूसरे के ऊपर नहीं गिरेगी। करना पड़ता है ये। नहीं इसी को एकदम लोकेशन पे रख दिया है। अच्छा जिस दिन बेचेंगे उसी दिन लगाना है ये। नहीं बाद में कोई पहले गाड़ी बाहर से आती होगी, अपने आप खरीदते होंगे आप, इसका वो क्या बनाते हैं जो इसकी ले जाते हैं गाड़ी में ज़्यादा क्या बनाते हैं, जमीन में डालते हैं। ये तो सबसे अच्छा है।